सत्य बिहार विधानसभा निवडणुकीत अभूतपूर्व यश पक्षाचे माजी प्रदेश अध्यक्ष बिहारच्या दौऱ्यावर बिहार, बिहार विधानसभा निवडणुकीत मजलिसी इथे हादुल मुस्लिम इन ला अभूतपूर्व यश मिळत आहे सुरुवातीच्या वृत्तानुसार पक्षाचे महा पक्षाचे सहा उमेदवार आघाडीवर आहेत ज्यावर देशभरातील मजलीस नेते आनंद व्यक्त करत आहेत पक्षाचे माजी प्रदेश अध्यक्ष सय्यद मोईन जे नांदेडचे आहेत ते देखील निवडणूक प्रचारासाठी असुद्दीन ओवेसी यांच्या सूचनेनुसार बिहारमध्ये पोहोचले आहेत निकाल येत असताना सय्यद मोईन यांनी जनसंपर्क मोहिमेतील अनुभव सीमांचलमधील लोकांचा अभूतपूर्व पाठिंबा आणि त्यांच्या बिहार दौऱ्यातील मजलीसची वाढती लोकप्रियता यावर समाधान व्यक्त केले आहे ते म्हणाले की बिहारमध्ये मजलीसच्या उदयाने हे सिद्ध झाले आहे की लोकांना बदल हवा आहे त्याचवेळी त्यांनी काँग्रेस आणि राजदने केलेल्या आरोपांना जोरदारपणे नकार दिला की मजलीस ही भाजपची बी टीम आहे सय्यद मोईन यांच्या मते हा आरोप केवळ त्यांचे अपयश लपवण्याचा प्रयत्न आहे त्यांनी पुढे म्हटले की बिहारमध्ये मजलिसला संपवण्याचे अनेक प्रयत्न करण्यात आले परंतु मजलीस नेते प्रभावी प्रचार आणि लोकांच्या समजुतीमुळे हे सर्व कट उधळून लावला गेला

कांग्रेस से बड़ी पार्टी बनकर बिहार के अंदर उभरी है जैसे कि आप देख रहे हैं कि अब महाराष्ट्र में भी बल्दियाती चुनाव आने वाले हैं तो इन नतज का क्या कुछ यहाँ पे तो आपको महसूस होते पड़ेंगे और कि इस तरह से यहाँ के पार्टी को उसका फायदा मिल पाए देखो ये तो एक हकीकत है कि अल्हम्दुलिल्लाह महाराष्ट्र के अंदर मजलिस इतिहाद मुसलमिन की जिस तरीके से काम है अवाम के और जिस तरीके से मजलिस इतिहाद मुसलमिन आवाज उठाती है उसको देखते हुए आज यकीन के साथ हम कह सकते हैं कि अभी चाहे ग्राम पंचायत के इलेक्शन हो नगर परिषद के इलेक्शन हो बल्दियाती इंतबात कॉरपोरेशन के जितनी भी इंतखात है मजलिस इतिहाद और मुस्मिन ने तारीखी कामयाबी हासिल करेगी इन उसी का नतीजा है कि मजलिस की बढ़ती हुई ताकत को देखते हुए कल मुतखेड़ में कांग्रेस के लोग ज्वाइन हुए देगलोर में कांग्रेस के लोग ज्वाइन है भोकर में कांग्रेस के लोग ज्वाइन हुए तो ये ताकत को देखते हुए नांदेड़ में आज वंचित ने और कांग्रेस ने अलायंस किया और वो लोग तयब किए तो ये मजलिस की बढ़ती हुई ताकत का नतीजा है कि कांग्रेस देख रही है कि मजलिस के पीछे लोग आ रहे हैं और ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमान बल्कि अल्हमदल्ला पिछड़ा हुआ पूरा तफा है शेड्यूल कास्ट पूरे है दलित समाज है ये तमाम के तमाम लोग मजलिस के साथ इसलिए आ रहे हैं कि वो देख रहे हैं खुली आंखों से कि आज तमाम तर समस्याओं पर मसाइल पर बात कौन कर रहा है कौन सी पार्टी कर रही है तो इनशा एक बेहतरीन नतयज आने वाले कॉरपोरेशन के इलेक्शन में जिला परिषद के इलेक्शन में नगर पंचायत में नगर परिषद में मजलिस हासिल करेगी इनशा महाराष्ट्र टुडे मराठी ब्यूरो रिपोर्ट बिहार विधानसभा